अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त एतजाज एहसन। आप देख रहे हैं मेरा चैनल एहसन नॉलेज फॉर टेक। उम्मीद करता हूं भाई आप सब खैर खैरियत से होंगे। आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूं। और भाई मौसम फिर से काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तो मैंने सोचा क्यों ना एक अच्छे मौसम के अंदर एक अच्छी डील आप लोगों के लिए लाई जाए, और वो भी विद सरप्राइज़। तो भाई ये जो डील है इसमें आपको एक सरप्राइज़ भी देखने के लिए मिलेगा। सरप्राइज़ ऐसे है कि जो भी बंदा ये डील को बाय करेगा, डील भी ये सस्ती है। आगे जो लिखा हुआ है इसको नहीं पढ़ना आप लोगों ने, ये अंदर जनरेशन कोई और है, तो ये ना आप यहाँ से पढ़ लो। और जो प्राइस इसकी मैंने रखी है वो आप लोगों के लिए कम रखी है, तो मैंने कहा यार आप लोगों को मैं डील देता रहता हूँ, तो आज भी एक डील आप लोगों के लिए होनी चाहिए। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई ये लेनोवो की तरफ से आता है, और टावर में ये केस है। इसके अंदर दो स्लॉट्स है, यानी कि यहाँ पर जो अगर आपको नज़र आ रहा है कि यूएसबी की दो स्लॉट है, तो इसके अंदर जो आपकी रैम डलेगी वो भी दो स्लॉट्स में डलेगी। लेकिन इसके अंदर मैंने आपके लिए जो जो तैयार किया ना इस पीसी को, और जो इसके अंदर गेमिंग चलती है वो भी हम सारी चेक करेंगे। तो जल्दी से मैं इसको आईसीयू में लिटा लेता हूँ। कंडीशन के ऊपर आपने नहीं जाना, क्योंकि आपको पता है ये कंडीशन यूज़ में आते हैं, तो हल्की फुल्की आपको कंप्रोमाइज़ जो है वो कंडीशन के ऊपर करना पड़ता है। तो कवर को मैं साइड में, कवर हमेशा में रखने में प्रॉब्लम आता है। तो भाई सबसे पहले हमारा इस तरह कुछ सीपीयू आ जाता है। 265 वॉट की जो है इसके अंदर सप्लाई लगी हुई है। तो सबसे पहले हम लोग इसके अंदर लगा लेते हैं भाईजान अपनी रैम्स। और रैम अगर आपको मैं यहाँ पर दिखा दूँ तो आप लोग देख लें कि यहाँ पर आपको 16 GB की जो रैम है वो देखने के लिए मिलेगी। सॉरी, 4 GB की दो रैम है देखने के लिए मिलेंगी। मैं जल्दी से रैम लगा लेता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। और भाई रैम इसके अंदर हमारी जो है वो लग चुकी है। अब जो हमारा ग्राफिक कार्ड इसके अंदर लगने लगा है वो ये वाला है एनवीडिया का। और ये कौन सा कार्ड है, इसका मॉडल कौन सा है, वो हम आगे चल के चेक करेंगे। मैं जल्दी से इसको भी लगा लेता हूँ। ओके भाई, तो ग्राफिक कार्ड भी हमने ओखा सोखा इसमें लगा ली है। अब जो हमारे पास अगली चीज़ आती है वो 128 SSD है। और भाई SSD में आप लोग को हर वीडियो में कहता हूँ कि ये लाजमी है। SSD के बगैर आपका काम नहीं चलेगा, SSD आप लोगों ने लाजमी लगानी है। तो जल्दी से मैं SSD लगा लेता हूँ इसमें, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। और भाई SSD लग गई है। अब जो हार्ड इसमें लगेगी वो 500 GB लगेगी। तो मैं जल्दी से इसके अंदर लगा लेता हूँ। और भाई सारी चीज़ें हमने जो है इसमें लगा ली हैं। अब ये पूरा आपका जो सेटअप है वो तैयार हो गया है। और जल्दी से इसको ऑन कर लेते हैं, इसमें विंडो वगैरह कर लेते हैं। और जो गेम्स वगैरह वो मैं इसमें चेक करवा देता हूँ। और इसकी प्राइस क्या है और इसके ऊपर सरप्राइज़ क्या है वो मैं आपको लास्ट में चल के बताऊँगा। तो जल्दी से मैं रेडी करके आप लोगों को फिर दिखाता हूँ। तो फाइनली हमारा जो पीसी वगैरह है वो सारा ऑन हो चुका है। और सबसे पहले अगर मैं इसके आपको प्रॉपर्टीज़ में जाकर दिखाना चाहूँ तो भाई आप चेक कर लो। ये i3 थर्ड जनरेशन है, 3.30 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है, 8 GB ऑफ रैम इसके अंदर लगी हुई है। और अब जो हमने इसके अंदर ग्राफिक कार्ड लगाया है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। आप लोग काफ़ी ज़्यादा उस बारे में परेशान हो रहे होंगे कि आपके भाई ने कार्ड कौन सा लगा दिया बीच में। तो जो ग्राफिक कार्ड है वो हम लोग डिवाइस मैनेजर में जाके चेक कर लेते हैं। यहाँ पर असल में इसका मॉडल वगैरह सब कुछ आ जाता है। तो यहाँ पर जो आपके पास आ रहा है ग्राफिक कार्ड वो है NVIDIA GeForce GTX 645। तो भाई ये जो कार्ड है ये आप लोग को 1 GB DDR5 128 बिट का कार्ड मिलता है, जिसकी टक्कर अगर करवानी चाहे तो भाई ये कम से कम भी आपको 2 GB के कार्ड जितनी परफॉर्मेंस देता है। बल्कि अगर मैं आपको बताऊं 2 GB DDR3 64 बिट वाले से भी अच्छी परफॉर्मेंस ही आपको देता है। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने टी लॉन्चर पे, क्योंकि टी लॉन्चर ऐसी गेम है। अभी मैंने इसमें गेम्स डाउनलोड करनी है, रेंच एप्लीकेशंस मुझे काफ़ी ज़्यादा भाइयों ने बोली थी और काफ़ी ज़्यादा ऐप्स बोली थी, तो वो मैंने करनी है लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा। जैसे ही टाइम मिलेगा मैं इसमें और भी गेम्स ला के आपको टेस्ट करवाऊँगा। और क्या नाम है, रेंच एप्लीकेशंस
गेम लूप, ये सारी हम लोग एप्लीकेशंस करके चेक किया करेंगे नेक्स्ट पीसी में। तो जल्दी से गेम ऑन होती है, मैं फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यार गेम वगैरह जो है वो हमारी ऑन हो चुकी है, और अगर मैं ऑप्शंस में जाके आपको वीडियो में जाकर दिखाऊं तो आप देख लो, अभी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो इसकी कुछ इस तरह की आई हुई है। ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग इसकी हुई हुई है। गेम को जल्दी से ऑन कर लेते हैं, और हमारी सेविंग गेम इसमें पड़ी हुई है, तो हम लोग जो इसकी परफॉर्मेंस है कार्ड की 8 GB रैम के साथ i3 थर्ड जनरेशन की, वो चेक कर लेते हैं। तो यार फाइनली हमारी गेम ऑन हो रही है। ये गेम उधर से ही ऑन होती है जिधर से हम लोग छोड़ते हैं, तो ये ज़रा अच्छी बात है। तो खैर चेक कर लेते हैं। और गेम जो है अभी आप देख लो थोड़ी सी लैग लैग होकर चल रही है इस कार्ड के ऊपर, क्योंकि मुझे पता है मैंने इसके जो ग्राफिक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर किए हुए हैं। तो अगर हम थोड़े से इसकी ग्राफिक्स वगैरह को कम कर लेते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखाऊं, वीडियो सेटिंग में जाके इसके एफपीएस को थोड़ा सा कम 50 पे कर दें, इसको भी 10 कर दें, इसको भी 10 कर दें, और अब हम डन कर लेते हैं। तो अब मेरे ख्याल में सही चलेगी, और वाकई अब ठीक होगी गेम। थोड़ी सी हम खुदाई कर लेते हैं। अच्छा मुझे चेंज भी नहीं करना है, ये इससे शायद जल्दी हो जाएगी। मैं यहाँ फंस गया हूँ ना, बाहर निकलने के बारे में सोच रहा हूँ। ये ठीक है, अब हम इधर से बाहर निकलेंगे। यार कहाँ फंस गए। ओके, तो फाइनली हम लोग बाहर आ चुके हैं यार, बड़ा मुश्किल से। तो यार ये कुछ गेम है। अच्छा F3 भी मैं दबा के चेक करवा देता हूँ। आप यहाँ पर एफपीएस वगैरह देख सकते हो। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा लोग कहते हैं कि यार आप एफपीएस नहीं चेक करवाते, तो ये इसका एफपीएस है, आप चेक कर लो। सब कुछ आपको यहाँ पर समझ आ जाएगा। तो यार ये थी आपकी जो गेम है, इसके अंदर चल रही है माइनक्राफ्ट, और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चल रही थी। अब अगर हम बात कर लें गेम लूप के बारे में, तो यार गेम लूप के अंदर भी आपकी पबजी और जो आपकी फ्री फायर है वो इस पे इजीली चल जाएगी 60 फ्रेम पर सेकंड पे, विदाउट हैंग और विदाउट लैग। ये कार्ड उसको अच्छा सपोर्ट कर लेता है। उसके बाद अगर हम बात करें ऐसी गेम के बारे में जो कि लोग दीवाने, और आपको पता है कि वो जितनी भी अब तक हमने पीसी तैयार किए हैं वो गेम इसके अंदर लाजमी हमने चेकआउट की है, तो वो है GTA 5। तो जैसे ही GTA 5 ऑन हो जाती है, मैं फिर आप लोग को दिखाता हूँ कि क्या ये पीसी सपोर्ट करता है या नहीं करता। तो गेम यार हमारी ऑन हो चुकी है, और आप चेक करो कि गेम काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रही है, और आप देखोगे जो इसके रेज़ोल्यूशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिल रहे हैं। ग्राफ़िक्स पे जिस ये ग्राफ़िक पे वर्क कर रही है वो भी अभी हम लोग चेक कर लेते हैं कि कितने ग्राफ़िक्स के ऊपर वर्क करती है गेम। और ये कार्ड मेरा ख़्याल है कि 800 से ज़्यादा को सपोर्ट नहीं करेगी, और चेक भी कर लेते हैं हम लोग। तो यार ये गेम जो है आपकी 1024/768 के ऊपर यहाँ पर वर्क कर रही है, अच्छी है। वीडियो मेमोरी इसकी फुल हो चुकी हुई है। तो खैर अब थोड़ी सी गेम को हम टेस्ट कर लेते हैं कि गेम कैसे चल रही है, और मुझे नहीं लगता कि इसमें लैग करेगी। हम इन 3 बंदों को फड़का के देख लेते हैं। गेम जो है वो मुझे ठीक ही लग रहा है कि चल रही है। हम इनको मार देते हैं सारों को। तो मिशन जो है वो हमारा यहाँ पे ख़त्म हो गया है। ख़ैर ये थी GTA 5। मतलब काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं वो मुझे कहते हैं यार आप अपने पीसी में GTA 5 लाज़मी चेक करवाया करो, ताकि हमें पता चल जाए कि GTA 5 इस कार्ड के ऊपर, इस प्रोसेसर के ऊपर, सब कुछ के ऊपर कैसा वर्क कर रही है। तो ये आप लोग को यहाँ पर देखकर समझ आ गई होगी। ओवरऑल इस पीसी के बारे में आप लोगों का क्या ख़्याल है? मुझे ये पीसी की परफ़ॉर्मेंस बेहतर लगी। अगर आप स्टार्टिंग तौर पे एक गेमिंग पीसी लेना चाह रहे हैं तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट हो सकता है। अब अगर हम बात करें इसकी प्राइस के बारे में, तो आप में ये एक ही यूनिट है, और इस प्राइस के अंदर ये एक ही बंदे को मिल सकता है। डिलीवरी चार्जेस आप लोगों को पे करने पड़ेंगे जो कि 3500 रुपीज़ है, और अगर आप में से कोई ये मंगवाना चाह रहा है तो इसकी जो प्राइस है वो आपको पड़ेगी 15,000 रुपीज़, जो कि i3 थर्ड जनरेशन है, 1 GB DDR5 128 बिट कार्ड है, 128 SSD है, 500 GB हार्ड है, और 8 GB रैम है। तो खैर ये जो पीसी था ये अब आप लोगों के लिए है, और ये एक ही यूनिट है। अब जिसको चाहिए हुआ वो जो भी पहले कमेंट करेगा, और ये आपको जहां भी डिलीवर करवाना हुआ मैं डिलीवर करवा दूंगा। अब बात करते हैं उस सरप्राइज के बारे में जो आपको इस पीसी के साथ मिलने वाला है। मैं आप लोगों को इसके साथ देने वाला हूँ। तो ये आप लोगों के लिए गिफ्ट था। मैंने कहा था मैं आपको लास्ट में चल के बताऊंगा, तो जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनको वो गिफ्ट भी मैं दिखा देता हूँ। तो वो गिफ्ट है, तो भाई वो ये गिफ्ट है मल्टीमीडिया कीबोर्ड, जो मैं इसके साथ देने वाला हूँ। और अगर मैं आपको बताऊं तो यार ये कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और अगर इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊं तो ये कुछ इस तरह का कीबोर्ड आता है। अगर इसके अंदर से मैं कीबोर्ड को निकाल लूं तो यार कीबोर्ड नॉर्मल नहीं है। जिन लोगों को मल्टीमीडिया का पता है, जो मल्टीमीडिया कीबोर्ड यूज़ करते हैं, ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है।
और अगर मैं आपको ये कीबोर्ड सिर्फ दिखाऊँ तो ये इसके अंदर यहाँ पर कॉपी पेस्ट ऊपर जो सारे लैपटॉप वाले बटन हैं आपको वो देखने के लिए मिल जाएँगे। तो ये जो है ये इस पीसी के साथ आप लोग को मिलने वाला है, तो जो भी पहले ये पीसी मँगवाएगा उसको ये चीज़ गिफ्ट जो है वो साथ मिल जाएगी। आप लोगों का इसके बारे में क्या ख़्याल है? प्राइस का मुझे कन्फर्म लाज़मी करना कि मैंने आपको प्राइस जो बताई है वो रीज़नेबल है, महँगी है या अच्छी प्राइस में मैं आप लोग को दे रहा हूँ। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। मेरी ये वीडियो आप फ़ेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं, उनका लिंक मैं यहाँ पर भी डाल दूँगा, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।